दोस्तों, यदि आप सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो तैयार हो जाइए, क्योंकि अब एनटीपीसी के फॉर्म 14 सितंबर से शुरू होने वाले हैं, जिसमें से 12 एथ पास के लिए 3,445 वैकेंसी और ग्रेजुएट के लिए 8,113 वैकेंसी है। वहीं यदि हम एज की बात करें तो जनरल के लिए 18 से 35 वर्ष, ओबीसी के लिए 18 से 36 वर्ष, एससी और एससी के लिए 18 से 38 वर्ष रहने वाली है। परीक्षा सीबीटी 1 और सीबीटी 2 में होगी। सीबीटी 1 में 30 प्रश्न गणित के, 40 प्रश्न रीजनिंग के और 40 प्रश्न जीएस के पूछे जाएंगे। वहीं सीबीटी 2 में 35 प्रश्न गणित के, 35 प्रश्न रीजनिंग के और 50 प्रश्न जीएस के पूछे जाएंगे।